1 गिलास पानी डालना है, उसमें थोड़ा सा गुड़, फिर उसमें तुलसी के पत्ते डालने हैं, थोड़ी सी हल्दी डालनी है, और अदरक पीस के डालना है उसमें। और थोड़ी सी दालचीनी डालनी है। अगर दालचीनी नहीं है तो दालचीनी का पाउडर भी डाल सकते हो। आपको कैसी भी खांसी हो, कफ हो, ये काढ़ा पीने से ठीक हो जाएगी। इसको आपको 1 गिलास पानी में बनाना है और आधे गिलास पानी हो जाए तब तक उबालना है और थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे इसको पी जाना है। ठीक है, अभी 10 मिनट उबलने देंगे तो आधा हो जाएगा पानी, फिर आप उसको पी सकते हो। देखिए दोस्तों, हमारा काढ़ा बनके तैयार हो गया है। ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद आप उसको पी सकते हो। ये मैंने धीमी आंच पे 10 मिनट उबाला था। अगर आप फुल फ्लेम पे उबाल रहे हो तो 5 मिनट उबाल देंगे, फिर हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू, ताकि आगे आप वीडियो देख सकें। थैंक यू।